बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज आपके साथ मैंगो डिज़र्ट की एक क्विक मज़ेदार सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। दावत स्पेशल रेसिपी है, घर में बना सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। और ये इतना यूनिक, इतना मज़ेदार डिज़र्ट है कि हर कोई इसे बनाना पसंद करेगा और बहुत ईजी रेसिपी है। आपने इस रेसिपी को मुकम्मल देखना है और रेसिपी अच्छी लगे आपने लाइक ज़रूर करना है। तो चलें मज़ेदार सा मैंगो डिज़र्ट बनाना शुरू करते हैं। ये रेसिपी बनाने के लिए मैं 1 लीटर दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये पहले से बॉइल्ड मिल्क था, ठंडा दूध था, तो मैंने इसको इस वक्त तेज़ गरम कर लिया है। जिस वक्त दूध तेज़ गरम हो जाएगा तो उसके बाद हम इसमें चीनी शामिल करेंगे। चीनी आपने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करनी है। मैंने तकरीबन इसमें 6 टेबल स्पून शामिल किए हैं। चीनी शामिल करने के बाद चीनी को हम डिज़ोल्व कर लेंगे। ये कस्टर्ड मैं घर में बना रही हूँ, आप रेडीमेड कस्टर्ड भी बाज़ार से लेकर इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं चूँकि वनीला कस्टर्ड बना रही हूँ तो मैं इसमें 1 टीस्पून वनीला एसेंस की ऐड करूँगी। आप अगर मैंगो कस्टर्ड बनाएंगे तो फिर आप मैंगो कस्टर्ड बाज़ार से लेकर इसको थिक कर लीजिएगा। तो चूँकि मैंगो कस्टर्ड बन रहा है इसलिए मैंगो का कलर लाना ज़रूरी है इसमें। तो ऑरेंज फूड कलर हमने इसमें ऐड करना है। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा, डिज़ोल्व हो जाएगा इसमें, उसके बाद हम इसको थिक करेंगे। थिक करने के लिए हमने कॉर्न स्टार्च का इस्तेमाल करना है। दूध की क्वांटिटी के मुताबिक ही हम इसमें कॉर्न स्टार्च ऐड करेंगे। मैं इसमें तकरीबन 3 टेबल स्पून थोड़े से पानी या दूध में घोलकर ऐड कर लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब तक ये थोड़ा सा थिक नहीं हो जाता तब तक इसे कुक करते रहेंगे। तकरीबन आपने इसको 2 से 3 मिनट के लिए कुक करना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल इस वक्त रनी कंडीशन में है, इस तरह होना चाहिए और थोड़ा सा भी ये थिक हो जाना चाहिए। तो बस अभी हम इसको चूल्हे से उतार लेंगे और इसको रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने कस्टर्ड को कम्प्लीटली ठंडा कर लिया है, रनी कंडीशन में है, इतना पतला आपको रखना है और इसके बाद इसको कवर करके रख देंगे। इससे क्या होगा, इसके ऊपर मलाई की लेयर नहीं आती है। अब हमें यहाँ पर कुछ मैंगो प्यूरी चाहिए, जितना कस्टर्ड आपको बनाना है उस हिसाब से आप मैंगो का पल्प निकाल लीजिएगा। साथ ही इसमें हमने क्रीम ऐड करनी है। मैं पूरी टेट्रा पैक की ये क्रीम यूज़ कर रही हूँ। इसको अच्छे से बीट कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए दोनों अच्छे तरीके से मिक्स हो गए हैं। इसको भी फ़िलहाल रख देंगे। अब यहाँ पर हमने इसकी असेंबलिंग करनी है। तो जिस डिश में भी आपको ये बनाना है, सर्व करना है, उसमें आप सबसे पहले केक की एक लेयर लगाइएगा। सिंपल केक भी आप ले सकते हैं, फ्रूट केक भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। केक की लेयर लगाने के बाद हम यहाँ पर कस्टर्ड की लेयर लगाएंगे। यानी कस्टर्ड आपने बहुत अच्छे तरीके से पोर करना है। इतना आपने इसमें कस्टर्ड पोर करना है कि ये जो केक हमने इसमें लगाए हैं ये अच्छे तरीके से सोक हो जाने चाहिए। अब कस्टर्ड की लेयर लगाने के बाद हमने यहाँ पर मैंगो के कुछ चंक्स ऐड करने हैं। मैंगो चंक्स ऐड करने के बाद हम इसको थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे जेलीज के साथ। अपनी मर्जी का कलर आप चूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ग्रीन और येलो चूज़ किया है। तो ये दोनों जेलीज मैं इसमें ऐड कर दूंगी। इसके बाद वो जो क्रीम और पल्प हमने मिक्स किया था वो उसके ऊपर एक लेयर लगा देंगे। इसके बाद हम इसके ऊपर कुछ स्प्रिंकल्स ऐड करेंगे। ये स्प्रिंकल्स आप कोई से भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर चोको चिप लिए हैं तो ये मैं वाइट और ब्लैक दोनों में ऐड कर रही हूँ। यह हमारा डिज़र्ट बिल्कुल रेडी हो चुका है। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। सिंपल सी आसान सी रेसिपी है, दावतों में बना सकते हैं, ख़ुद घर में बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। अब यहाँ पर अगर आपको सिंगल सर्विंग करनी है तो उसके लिए आप सिंगल सर्विंग के लिए सबसे पहले केक की एक लेयर लगाएंगे, तोड़ कर लगाएंगे। अब इसके बाद हम इसमें कस्टर्ड की एक लेयर लगाएंगे, मैंगो चंक्स ऐड करेंगे, इसके अलावा जेलीज ऐड करेंगे। अगर आपके पास ज़्यादा बड़े कप्स है तो इन तमाम चीज़ों की आप डबल लेयर भी लगा सकते हैं। बहुत टेस्टी, बहुत सिंपल, आसान सी मज़ेदार सी रेसिपी है। सिंगल सर्विंग भी मैंने आपको बता दी है और डिश में भी आप इसको लगाकर सर्व कर सकते हैं। बहुत टेस्टी बनता है। ज़रूर बनाना है आपने इस रेसिपी को, इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी बेहद पसंद आएगी। कमेंट, लाइक, शेयर भी आपने ज़रूर करना है। इजाज़त दें मुझे, इंशाल्लाह दोबारा आऊँगी एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।